यदि आपको किसी पालतू कुत्ते के द्वारा काट लिया गया है, तो आपको उसके मालिक से लड़ाई झगड़े करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सीधे पुलिस स्टेशन में जाकर आईपीसी की धारा 289 289 के तहत एफआईआर दर्ज करा सकते हैं। ऐसे में एफआईआर दर्ज होने के बाद मालिक को 6 महीने की सज़ा होगी। आपके पूरे इलाज का पैसा उसे देना होगा। वहीं कुत्ते द्वारा आपके शरीर में जितने दांत गड़ाए गए हैं, तो प्रत्येक दांत गड़ाने का 10,000 रुपये अलग से हर्जाना मालिक को आपको देना होगा। आपको करना कुछ नहीं है। एफआईआर आईपीसी इंडियन पेनल कोड के 289 आईपीसी की धारा है, इसके तहत एफआईआर दर्ज करा के राहत प्राप्त करनी है। अधिक से अधिक शेयर करें।